अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। आज हम रिजिक्स टैबलेट का रिव्यू करेंगे। आपने सुना होगा आमतौर पे ये एलर्जी के लिए इस्तेमाल होती है। आपने बहुत से मरीज़ों को देखा होगा जिनकी स्किन पे हारिश, रेडनेस और इस तरह की अलामात आती हैं। तो उन सब मरीज़ों में, जिन लोगों में हाथों पे, पाँव पे, बाजू पे, जिस्म पे किसी भी हिस्से पर ऐसा मसला हो, एक्जिमा के साइंस हों, तो वहाँ पे ये यूज़ की जाती है। बहुत अच्छी है। बेसिकली इसमें सिट्राज़ीन होता है और ये 5 और 10 mg में अवेलेबल है। ये एंटी एलर्जिक टैबलेट होती है जो कि एचपी बना रही है। अगर केमिकली देखे जाएँ तो ओसिज़ाइन इसकी जो क्लास है। अब इसमें डर्मेटाइटिस में भी यूज़ हो रही है। फिर नज़ला, ज़ुकाम, नाक का बहना, छींकें आना, नाक में गले में खराश, आंखों से पानी आना, ये सब जगहों पे यूज़ होती है। इसके अलावा सीज़नल जो ये नज़ला होता है, नाक बंद होना, सीज़नल जो नज़ला हो जाता है, ज़ुकाम वगैरह जो होता है, कंजक्टिवाइटिस वगैरह या सलाना होता है, पेरिनियल रीनस वगैरह होता है, प्लूराइटिस जो होता है, अर्टिकेरिया, इन सब केसेस में ये यूज़ होता है। मैं ये पिक्चर्स एक्जिमा, डर्मेटाइटिस और अर्टिकेरिया की मैं अपलोड कर दूँगी ताकि आप लोग को डिफरेंसेस पता चल जाएँ। फिर इन्हें इस्तेमाल कैसे करना है। अब किसी भी पेशेंट को नज़ला ज़ुकाम होता है या फिर उससे ये अलामात ज़ाहिर होते हैं कि उसके जिस्म में खारिश हो रही है या फिर स्किन लाल हुई है, तो क्या करना है, उसे डोज देनी है। अगर तो बच्चा है तो इसका सिरप भी अवेलेबल होता है। 2 साल से कम बच्चे में आधा चम्मच रात को सिरप दे देना है। और अगर वो बड़ा है, 2 साल से ऊपर है, तो 2.5 mg के हिसाब से आधा चम्मच देना है। 5 साल के बच्चों में 2.5 mg आधा चम्मच, और 6 साल से बड़ों के लिए दो चम्मच हो जाएंगे। ओडी और बीडी भी दिए जा सकते हैं अगर ज़्यादा सीवियर मसला हो तो, या ज़्यादा दिन गुजर जाएँ, या ओवरडोज 50 mg तक जाने की सूरत में गैस्ट्रिक लवाश करना पड़ सकता है। और इसका मैकेनिज़्म अगर हम देखते हैं तो एंटी H1 रिसेप्टर जो है, इसमें एक्टिविटी होती है और ये एंटी H1 ड्रग है। स्किन रिसेप्टर जो है इंड्यूस्ड होती बाय सब्सटेंस पे की वजह से हो रहे हैं और ये उसमें इन्वॉल्वमेंट करता है मैकेनिज़्म में। इसकी हाफ लाइफ देखें तो 11 आवर्स हैं। अब इंट्रैक्शंस कहाँ आ रही है, कंट्रा इंडिकेशंस कहाँ है, कहाँ कहाँ हमने ये दवा नहीं इस्तेमाल करनी। अल्कोहल जो मेडिसिन हैं, डायरेक्ट अल्कोहलिक मेडिसिन, फिर अल्कोहल जो लोग यूज़ करते हैं प्रेगनेंसी में, और क्योंकि ये CNS डिप्रेसेंट कर रहा है, तो जो जिन मेडिसिन से दिमाग का फंक्शन में कमी आती है या CNS डिप्रेसेंट होता है, उन जगहों पे ये इस्तेमाल नहीं होगा। अब अगर हम इसके एरियाज़ देखते हैं तो इसमें चक्कर आना, सर दर्द, घबराहट, उलझन, ड्राई माउथ और जो है मैदे के मसाइल हो सकते हैं। इसके जो अल्टरनेट्स हैं वो बेडाल टैबलेट है, बायोटेक, इंस्टाजिन, ज़ेटेक वगैरह JSK की है ये डिफरेंट ब्रांड्स हैं जो इसके अल्टरनेट पे यूज़ हो सकते हैं। मैं इनकी पिक्चर्स भी अपलोड कर दूँगी। होपफुली आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर तो कोई भी मसला हो दवाई से मतलब या उसके इस्तेमाल से मतलब या किसी बीमारी से मतलब, आप हमें कमेंट में हमसे रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।